हाई क्वीन का डीवीआर हर 1 मिनट बाद बज़र बजा रहा है और ये साउंड बहुत अनाइंग सी लगती है। और इस प्रॉब्लम को हम अभी हल करेंगे। तो अभी आप इस वीडियो में देखिएगा, जैसे कि ये साउंड अभी आया है और ये हर 1 मिनट बाद ये साउंड आ रहा है और इसको हमने रिज़ॉल्व करना है। हम देखेंगे कि इसके अंदर क्या इश्यूज़ हैं। इस बीप साउंड की आने की 2-3 वजूहात हैं। नंबर एक कि आपकी जो डीवीआर है उसके अंदर हार्ड ड्राइव इंस्टॉल नहीं है, वो रिकॉर्ड नहीं कर रहा, तो इस वजह से वो बीप देता है। नंबर दो ये कि जो हार्ड ड्राइव तो इंस्टॉल है लेकिन वो ख़राब हो चुकी है, वो चल नहीं रही है, इस वजह से भी वो बीप देता है। तो आप मेक श्योर करें कि ये वाला इशू जो है इसको रिज़ॉल्व करें। अगर अगर तो आपने रिकॉर्डिंग आपको चाहिए तो आपको मेक श्योर करना पड़ेगा कि आपको उसकी हार्ड ड्राइव चेंज करनी पड़ेगी, तो आपका ये वाला इशू रिज़ॉल्व हो जाएगा। अब हम आते हैं उस मेथड की तरफ कि जिसमें हम सिस्टम में जाके इस साउंड को बंद कर सकते हैं। अगर तो ये आवाज़ आपको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही है और आप चाहते हैं कि इसको किसी तरीके से बंद कर दिया जाए, तो अभी ये वो मेथड है जिसमें हम सिस्टम में जाके इसको बंद करेंगे। हम राइट क्लिक करेंगे स्क्रीन के ऊपर, मेन मेन्यू में जाएंगे, कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे, उसके बाद हमने आ जाना है लेफ़्ट साइड पे जो हमारे पास लिस्ट आ रही है, इसके अंदर एक ऑप्शन है इवेंट का। हमने इवेंट में जाना है। इवेंट में जाने के बाद आप यहाँ पे ऊपर देखेंगे कि हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे हैं। ये आप लास्ट में देखेंगे तो ये हमारे पास ऑप्शन आ रहा है एक्सेप्शन का। हम एक्सेप्शन में जाएंगे। एक्सेप्शन में आने के बाद यहाँ से आप देखेंगे कि ये हमारे पास ऑप्शन आ रहा है, ये मुख्तलिफ़ चीज़ों के हमारे पास बज़र जो हैं वो ऑन हुए हुए हैं। एक ये इसका बज़र ऑन है, तो हम अभी इसको अगर बंद करना चाहते हैं तो हम ऑल पे जाएंगे। ऑल पे जाने के बाद बज़र को अनसेलेक्ट करेंगे और बाय डिफ़ॉल्ट इसको आप जो है अगर आप डायरेक्ट ऑल पे आएंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट ये अनसेलेक्ट ही होगा। इस पे ऑल पे आने के बाद आप इसको अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद आपका ये बज़र ख़त्म हो जाएगा। अभी आपको मज़ीद जो है ये टी टी की आवाज़ नहीं आएगी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।